डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आवर कोर्स इज़ पावर सिस्टम प्रोटेक्शन एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस एक्सपेरिमेंट नंबर 12। अप टिल नाउ वी हैव डन एक्सपेरिमेंट्स ऑन ईआरपी ट्रेनर्स, इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले प्रोटेक्शन ट्रेनर्स, एंड नाउ वी विल परफॉर्म एक्सपेरिमेंट्स ऑन ईटेप सॉफ्टवेयर। सो द ऑब्जेक्टिव ऑफ टुडेज एक्सपेरिमेंट इज इंट्रोडक्शन टू ईटेप एंड टू परफॉर्म द लोड फ्लो एनालिसिस। So first of all, what is ETAP? ETAP stands for Electrical Transient Analyzer Program. ETAP is the wide analysis software for designing simulation analysis, operation, generation, protection and distribution of the power systems. It is considered as a high impact tool for power simulations. It gives total integration of data, reality operation visualization, data entry simplicity, ease to engineers to work on the different disciplines of the power system. So you can perform by using ETAP, you can perform different analysis of the different disciplines of the power system, and analysis can be performed on the various disciplines including renewable energy, transient stability, protective earthing, control, generation, distribution, protective devices. And before putting any circuit into real-time operation, you can visualize the reality operation. So moving towards the load flow analysis. By using ETAP, you can perform the load flow analysis, and load flow analysis helps us to ensure that power system is adequately designed to satisfy your performance criteria. Load flow analysis calculates bus voltages, branch, power factors, currents, and power flows throughout the electrical system. ETAP allows power sources with unlimited power grids and generator connections. तो आप ई टैप पे लोड फ्लो एनालिसिस को यूज़ करते हुए कैलकुलेशंस कर सकते हैं एक्टिव पावर की, रिएक्टिव पावर की और अपेरेंट पावर की। इसके अलावा बस के वोल्टेज, ब्रांच के पावर फैक्टर्स हो गए, करंट्स हो गए, वोल्टेज प्रोफाइल्स हो गई, ये डिफरेंट आप कैलकुलेशंस जो है वो उसकी ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो मल्टीपल मेथड्स होते हैं, तो आप इन मल्टीपल मेथड्स को देख सकते हैं और उसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा जो है वो आपके पास जो है एफिशिएंट मेथड होगा। और ये आपको हेल्प करता है कि आप इंश्योर कर सकें कि पावर सिस्टम जो आपने डिज़ाइन किया है वो आपके जो परफॉर्मेंस क्राइटेरिया है उसको मीट कर रहा भी है या नहीं। नेक्स्ट इज ETAP अलाउज यू टू सेलेक्ट फ्रॉम सेवरल लोड फ्लो कैलकुलेशन मेथड्स इन ऑर्डर यू अचीव द मोस्ट एफिशिएंट एंड एक्यूरेट रिजल्ट्स। Load flow studies are commonly used to investigate component or circuit loading, bus voltage profiles, rail and reactive power flows, power system losses. The load flow study के through आप जो है वो various parameters को जो है वो calculate कर सकते हैं, observe कर सकते हैं। आप अपने desired जो है parameters हैं उसको display option में जाके उनको आप जो है वो observe कर सकते हैं। Next is ETAP and protection. So by using ETAP, we can study the faults and the short circuit analysis, perform protection of the power system by using different relays and relay coordination function. So हमारा subject जो है वो protection है, तो हम ETAP और protection का देखेंगे कि protection के subject के लिए ETAP को हम कैसे use कर सकते हैं। तो ETAP के through जो है वो हम इसका fault analysis, short circuit analysis जो है वो study कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास different relays जो है वो present हैं ETAP पर, जैसे कि over current relay, under voltage relay, over voltage relay, फ्रीक्वेंसी रिले एंड डिफरेंशियल रिले एंड मल्टीफंक्शन रिलेज। ये रिलेज हमारे पास जो है वो ETAP पे प्रेजेंट है, हम इनकी जो है वो इनको स्टडी कर सकते हैं और एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म कर सकते हैं। उसके अलावा हम रिले कोऑर्डिनेशन को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट इज द एपरेटस रिक्वायर्ड सो टू परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट्स ऑफ ETAP, यू शुड हैव द ETAP सॉफ्टवेयर। For procedure, I will open the ETAP. So here is the ETAP.
इस पे मैंने जो है इसको वन लाइन डायग्राम को सेलेक्ट किया, और आप फाइल पर जाकर एक जो है वो न्यू प्रोजेक्ट जो है वो ओपन कर सकते हैं। न्यू प्रोजेक्ट ओपन करने के बाद आपने इसके एडिट मोड में चले जाना है, और उसके बाद आपके पास राइट साइड पर जो है वो ड्रॉ टूल बार जो है वो प्रेजेंट है। ड्रॉ टूल बार से आप कोई सा भी एलिमेंट जो है, कोई सा भी कंपोनेंट जो है वो पिक कर सकते हैं। जो भी आपका जो है वो रिक्वायर्ड कंपोनेंट है, आप उसको सिलेक्ट करके उसको जो है वो पुट कर सकते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले कोई एक वन लाइन डायग्राम ड्रॉ करेंगे। वन लाइन डायग्राम ड्रॉ करने के बाद उसका जो है वो हम लोड फ्लो एनालिसिस जो है वो उसका परफॉर्म करेंगे। सो वन लाइन डायग्राम जो है वो आपके सामने है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने जो है वो ड्रॉ टूल बार से एक जो है वो बस सेलेक्ट की है। ये बस को आपने सेलेक्ट किया है, और आपने जहाँ भी इसको प्लेस करना है आप उसको प्लेस कर सकते हैं। तो ये जो है मैंने बस सेलेक्ट की, और इसके बाद आप उस पर डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास बस एडिटर जो है वो ओपन हो जाएगा। इसका जो है वो मैंने आईडी पुट किया बस नंबर वन, और इसके मैंने जो है वो नॉमिनल केवीज देने हैं कि कितने इसके वोल्टेजेस हैं। वो मैंने इसके 4.1 सेलेक्ट किया। आप कोई भी इसके जो है बस के वोल्टेजेस जो है वो दे सकते हैं। कंडीशन जो है वो आपके पास इसकी क्या होगी, इन कंडीशन होगी। इसको आप ओके करेंगे तो आपके पास ये बस के जो है वो नॉमिनल वोल्टेजेस जो है वो सिलेक्ट हो गए। उसके अलावा अगर आप बस पे बस को सिलेक्ट करके इसको राइट क्लिक करेंगे तो आपके पास इसका साइज़ जो है वो चेंज हो सकता है। साइज़ 3, 4, 5 जो गिवन है, इससे आपके पास थिकनेस चेंज हो जाएगी। उसके बाद आपके पास सिंबल्स हैं। सिंबल्स आपके पास ई टैब में दो टाइप के सिंबल्स होते हैं, दो स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग। वन इज़ द NC एंड सेकेंड इज़ द IC। दूसरा, आप इसको रोटेट कर सकते हैं 90 डिग्री, 180 डिग्री, या जैसे भी आप रोटेशन चाहें इसके अकॉर्डिंग आप रोटेट कर सकते हैं। और उसके अलावा आप इसको जो है वो सिलेक्ट करके इसकी लेंथ वगैरह अगर आप इंक्रीज करना चाह रहे हैं, जितने भी आप इंक्रीज करना चाह रहे हैं आप उसको इंक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद हमें जो है कोई जनरेटिंग सोर्स लगाना है। ऑफ कोर्स कि हमारे पास जो है कोई सोर्स होना चाहिए, तो उसके लिए हमने जो है वो जनरेटर को सिलेक्ट किया। आप अगेन ड्रॉ टूल बार में जाएंगे, जनरेटर को सिलेक्ट करेंगे, ये आपके पास इस तरह से जनरेटर आ जाएगा। जनरेटर पर आप डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास इसका एडिटर जो ओपन होगा, उसमें आईडी में जो है वो आपने कोई सा भी नेम दे देना है, जैसे कि मैंने जनरेटर वन दिया है। उसके बाद आपको रिक्वायर्ड होगा कि आपने इसको किस बस के साथ कनेक्ट किया है। इसको मैंने बस नंबर वन के साथ कनेक्ट किया है, और इसका जो आपने ऑपरेशन मोड रखना है वो आपने स्विंग ऑपरेशन मोड रखना है। उसके बाद आपके पास जो है वो जनरेटर की रेटिंग है। रेटिंग में जाके आपने इसके MVA या फिर मेगा वॉट्स जो है वो सिलेक्ट कर लेने हैं। जैसे कि मैंने इसमें जो है इसकी मेगा वॉट रेटिंग जो है वो 100 सेलेक्ट की है। आप इसके लिए कोई सी भी जो है वो वैल्यू इसको जो है वो असाइन कर सकते हैं, या MVA की वैल्यू असाइन कर सकते हैं। आपने मेगा वॉट की सिलेक्ट किया तो वो ऑटोमेटिकली उसके MVA जो है वो कैलकुलेट कर लेगा। उसके बाद मैंने जो है वो एक और बस सेलेक्ट की है, जिसका नाम मैंने बस नंबर 2 दिया है। सेम उसी वे में जैसे आपने बस नंबर 1 जो है वो सिलेक्ट करके प्लेस की, उसी तरह से हमने इसका बस 2 का नेम दे दिया। और इसके नॉमिनल वोल्टेजेस जो है वो मैंने 11 kV रखे हैं। सर्विस आपने इसकी इन देनी है बिकॉज़ इट इज़ वर्किंग इन द सिस्टम। और उसके बाद जो है क्योंकि अब हमने बस नंबर 2 और बस नंबर 3 के दरमियान जो है वो एक ट्रांसफार्मर जो है वो सिलेक्ट किया है। अब ये आपके पास ट्रांसफार्मर है, इसको आपने सिलेक्ट किया और इसको पुट किया। ये भी आपके पास ट्रांसफार्मर ही है, लेकिन जस्ट इसके जो है वो सिंबल्स का डिफरेंस है। ये सिंबल जो है वो NC के अकॉर्डिंग है, और ये सिंबल जो है वो IEC के अकॉर्डिंग है। अब हमने ट्रांसफार्मर पर इसका एडिटर जो है वो ओपन किया, तो आपके पास ट्रांसफार्मर पर उसका आईडी दिया कि ये T1 हमारे पास ट्रांसफार्मर है। और उसके बाद जो है वो हमने इसकी रेटिंग देनी है ट्रांसफार्मर की। ट्रांसफार्मर की रेटिंग में है कि इसके प्राइमरी वोल्टेजेस कितने होंगे, सेकेंडरी वोल्टेजेस कितने होंगे। तो प्राइमरी वोल्टेजेस 4.1 इसलिए हैं क्योंकि इसकी प्राइमरी जो है वो कनेक्टेड है बस नंबर 1 से। क्योंकि इंफॉर्मेशन में हमने दे दिया कि इसकी प्राइमरी बस नंबर 1 से कनेक्टेड है, और इसकी सेकेंडरी जो है वो बस नंबर 2 से कनेक्टेड है।
उसके बाद जो है वो प्राइमरी इसकी आपके पास वोल्टेज रेटिंग्स हो गई 4.1 और सेकेंडरी वोल्टेज रेटिंग्स 11 के वी हो गई, क्योंकि इसकी सेकेंडरी जो है वो 11 के वी बस के साथ कनेक्टेड है। तो ये आपके पास एक कौन सा ट्रांसफार्मर हो गया, स्टेप अप ट्रांसफार्मर हो गया। उसके बाद आपने इसकी कोई सी भी पावर रेटिंग दे दी है, जैसे कि मैंने यहाँ पे 10 MVA इसकी पावर रेटिंग दी है। और उसके बाद आपने इसकी इम्पिडेंस में जाके आपने इसकी जो टिपिकल जेड एंड एक्स बाय आर वैल्यूज हैं, टिपिकल वैल्यूज को आपने सिलेक्ट कर लिया। नेक्स्ट आपने एक और बस ले ली, मैंने बस नंबर 3 ली और इसका जो है इसका आईडी दिया बस नंबर 3। और उसके जो मैंने वोल्टेजेस लिए, उसके मैंने वोल्टेजेस जो है वो अगेन 11 के वी ले लिए बस के, बस नंबर 3 के, क्योंकि मैंने जस्ट इन दो बसेस के दरमियान एक ट्रांसमिशन लाइन जो है वो कनेक्ट करनी थी। और ये जो है वो आपके पास एक ट्रांसमिशन लाइन है, आप चाहें तो यहाँ पे केबल भी ले सकती हैं, ये आपके पास ट्रांसमिशन लाइन है, आपने इसको सिलेक्ट किया और उसके साथ आपके पास केबल भी है। तो अगर आप केबल लेना चाहें तो केबल भी ले सकते हैं, आप ट्रांसमिशन लाइन लेना चाहें तो ट्रांसमिशन लाइन भी ले सकते हैं। उसके बाद हम इसका जो है वो एडिटर ओपन करेंगे। अच्छा, इसके आपने आईडी में जाके लाइन का नेम दे देना है, जैसे कि मैंने लाइन नंबर 1 सेलेक्ट कर दिया। और अगेन ये किस बस के साथ कनेक्टेड है, कहाँ से स्टार्ट हो रही है, बस नंबर 2 से स्टार्ट हो रही है और बस नंबर 3 तक आपके पास जा रही है। उसके अलावा आप इसकी लेंथ भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप लेंथ कितनी देना चाह रहे हैं, और उसका यूनिट सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप माइल में देना चाह रहे हैं, फीट में देना चाह रहे हैं या किलोमीटर में देना चाह रहे हैं। और उसके अलावा आप जो है पैरामीटर्स में जाके कंडक्टर टाइप सेलेक्ट कर सकते हैं, एलुमिनियम है या कॉपर है आपके पास। उसके अलावा आप इन फीचर्स के अलावा भी जो है इसको मज़ीद एक्सप्लोर कर सकते हैं और आपके जो है आपकी जो रिक्वायर्ड डाटा है उसको आप पुट कर सकते हैं। और अब नेक्स्ट हम जो है इसके एम्पिडेंस पे हैं। एम्पिडेंस जो है इसमें आपके पास दो होती हैं, एक आपके पास कैलकुलेटेड भी है और यूज़र डिफाइंड भी है। तो फिलहाल मैंने यूज़र डिफाइन सेलेक्ट की हुई है। यूज़र डिफाइन में यू हैव टू पुट द वैल्यूज ऑफ द पॉजिटिव, नेगेटिव एंड ज़ीरो सीक्वेंस, रेजिस्टेंस एंड रिएक्टेंस एंड सक्सेप्टेंस। एक्स इज़ फॉर रिएक्टेंस, वाई इज़ फॉर सक्सेप्टेंस एंड आर इज़ फॉर रेजिस्टेंस। एंड आर टी वन इज़ रेजिस्टेंस एट द बेस टेम्परेचर T1 एंड आर टी टू इज़ द रेजिस्टेंस फॉर द बेस टेम्परेचर T2। तो यहाँ से आप इसकी कोई वैल्यू सेलेक्ट कर सकते हैं, मैंने बहुत मिनिमम वैल्यू ली है। तो उसके बाद जो है नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा लोड। अब ये आपके पास ट्रांसमिशन लाइन हो गई, बस हो गई, अब इस बस के साथ जो है वो मैंने लोड्स कनेक्ट किए हैं। आपकी मर्ज़ी है, आप मल्टीपल लोड्स यूज़ कर सकते हैं, आप इन लोड्स को एक्सटेंड भी कर सकते हैं, इससे ज़्यादा लोड भी लगा सकते हैं, इससे कम लोड भी लगा सकते हैं। इसके अलावा ये भी हो सकता था कि आप हर बस पे एक डिफरेंट लोड लगा दें, यहाँ से आप ट्रांसमिशन लाइन को एक्सटेंड करके एक और बस लगा देते और उस बस पे जो है वो आप सेपरेट लोडिंग इफेक्ट देख लेते। तो फिलहाल जो है मैंने वो फर्स्ट लोड कनेक्ट किया है। आप यहाँ से जो है वो लोड को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पे इसको प्लेस कर देंगे। अब लोड पे देखते हैं कि हमें इसके कौन कौन से जो है वो रेटिंग्स देनी है। इसकी इंफॉर्मेशन में अगेन आपके बाकी कंपोनेंट्स की तरह भी यू हैव टू पुट द लोड नेम, दैट इज़ ID, एंड यू हैव टू टेल दैट इट इज़ कनेक्टेड टू विच बस। सो दिस लोड नंबर 1 वॉज कनेक्टेड टू द बस 3। और उसके बाद जो है वो आप उसका सर्विस भी इन ही होगी, सारे जो कंपोनेंट्स आप यूज़ कर रहे हैं उन सब जो है वो इन होगी। उसके बाद जो है आप उसकी नेम प्लेट पे जाएंगे, नेम प्लेट पे आप इसकी रेटिंग देंगे। आप चाहें तो इसकी MVA में भी दे सकते हैं, आप चाहें तो आपके पास रिएक्टिव लोड है, आपके पास अगर जो है मेगावाट्स में भी दे सकते हैं, आप उसकी रियल पावर में भी दे सकते हैं, आप उसकी अपेरेंट पावर में भी दे सकते हैं और आप उसकी रिएक्टिव पावर में भी दे सकते हैं। तो इधर मैंने जो है वो 6 MVA सेलेक्ट की है और इसका पावर फैक्टर परसेंटेज जो है वो मैंने 85 जो है वो इसकी सेलेक्ट कर ली है लोड की। और जैसे ही आप अगर इसकी MVA रेटिंग चेंज करेंगे, जैसे सपोज अगर मैं 5 कर देती हूँ, तो ये सारी वैल्यूज़ जो है वो आपके पास चेंज हो जाएंगी। ये ऑटोमेटिकली बाकी एम्प्स को, MVAR को और मेगावाट को जो है वो खुद ही कैलकुलेट कर लेगा। उसके बाद आप इसी तरह से लोड नंबर 2 प्लेस करेंगे, लोड नंबर 3 प्लेस करेंगे। ये प्लेस करने के बाद जो है
वो हमने इसका लोड फ्लो एनालिसिस को जो है वो हमने परफॉर्म करना है। उसके लिए हम लोड फ्लो एनालिसिस के टैब पे जाएंगे। लोड फ्लो एनालिसिस पे टैब पे जाने के बाद जो है हमने लोड फ्लो एनालिसिस को रन करना है। ये हमने लोड फ्लो एनालिसिस, आपने देखा कि जैसे ही हमने ये लोड फ्लो एनालिसिस जो है वो रन किया तो आपके पास जो है वो सारी वैल्यूज़ जो है वो डिस्प्ले हो गई। अब इस लोड फ्लो एनालिसिस के भी टूल बार में आपके पास डिफरेंट जो है फीचर्स अवेलेबल हैं। इसमें अगर आप यूनिट पर क्लिक करेंगे तो आपके जो है वो यूनिट्स डिस्प्ले हो जाएंगे। अगर आपके आप डिस्प्ले करवाना चाह रहे हैं या आप डिस्प्ले नहीं करवाना चाह रहे तो आप इसके यूनिट के टैब से इसकी यूनिट्स जो है वो शो भी करवा सकते हैं और उसको ऑफ़ भी करवा सकते हैं। उसके बाद आपके पास ये डिस्प्ले ऑप्शन है। इस डिस्प्ले ऑप्शन के थ्रू जो है वो आप जो भी इसके लोड फ्लो के आप रिजल्ट्स जो भी डिस्प्ले करवाना चाह रहे हैं, चाहे वो आप इसके फ्लो रिजल्ट्स जो है वो ब्रांच पे लेना चाह रहे हैं, सोर्स पर लेना चाह रहे हैं, या लोड पर लेना चाह रहे हैं, या इसके पावर फ्लोज जो है वो एम्पेयर्स में लेना चाह रहे हैं, या किलो वाट्स में लेना चाह रहे हैं, या केवीए में लेना चाह रहे हैं, तो ये सारे आप अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक डिज़ायर्ड जो है वो लोड फ्लो ले सकते हैं। तो जैसे कि बस वोल्टेजेस हैं, इसमें हम जो है वो मैग्नीट्यूड जस्ट डिस्प्ले करवा रहे हैं। आप इसमें एंगल भी डिस्प्ले करवा सकते हैं और उसके अलावा आप इसका यूनिट भी डिज़ायर्ड ले सकते हैं। क्या आप परसेंटेज में लेना चाह रहे हैं या केवी में लेना चाह रहे हैं। उसके अलावा पावर फ्लोज है, पावर फ्लो के लिए आपके पास ऑप्शन गिवन है कि आप एम्पेयर में चाह रहे हैं या फिर किलो वाट्स में चाह रहे हैं, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा फ्लो रिजल्ट हैं, फ्लो रिजल्ट जो है जैसे कि मैंने तीनों सेलेक्ट किया हुआ है कि हमें ब्रांच पर भी चाहिए, हमें लोड पर एंड पर भी चाहिए और हमें सोर्स एंड पर भी चाहिए। तो यहाँ से आप वेरियस पैरामीटर्स जो है डिज़ायर्ड आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है रिपोर्ट मैनेजर। रिपोर्ट मैनेजर में आप इसकी जो है वो कंप्लीट रिजल्ट्स ले सकते हैं, लोड फ्लो रिपोर्ट ले सकते हैं, और आप इसको किस फॉर्मेट में जा रहे हैं, आप एम एस वर्ड में जा रहे हैं या पीडीएफ में जा रहे हैं, तो आप उसको जो है वो इसकी कंप्लीट रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं। तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास उसकी ये कंप्लीट जो है वो लोड फ्लो रिपोर्ट जो है वो जनरेट हो जाएगी। तो ये आप लोगों के सामने लोड फ्लो रिपोर्ट जो है वो आपके पास आ गई है। तो यहाँ से आप रिजल्ट्स जो है वो देख सकते हैं। उसके बाद दिस इज़ द एंड ऑफ आवर लैब नंबर एक्सपेरिमेंट नंबर 12। एंड इफ यू स्टिल हैव एनी कन्फ्यूजन्स और क्वेश्चंस देन यू मे आस्क इन द ऑनलाइन क्लास सेशन। और आप लोगों को अब लैब टास्क क्या परफॉर्म करना है कि यू हैव टू मेक अ डबली फेड सिस्टम जिसपे दोनों साइड से आपके पास जो है वो सोर्सेज हों, उसकी आपने वन लाइन डायग्राम बनानी है और उसका जो है वो लोड फ्लो एनालिसिस जो है वो आपने रन करवाना है। Thanks, Allah Hafiz.